हाय गाइस, वेलकम बैक टू माय चैनल। कैसे हो सब। तो गाइस आज ये वीडियो मैं स्पेशल बच्चों के लिए लेके आई हूँ जिन बच्चों के जुकाम और खांसी नहीं जाता उनके लिए एक स्पेशल मैं एक उपाय घरेलू उपाय लेके आई हूँ जो आप घर पर ही बना सकते हो। इतनी दवाइयाँ खाने के बाद भी बच्चों का जुकाम और खांसी नहीं जा रही है तो आपको मैं आज एक ऐसा उपाय बना के दिखाती हूँ जिससे आपके बच्चों में जो जुकाम में खांसी हो एकदम ही ठीक हो जाएगी। गाइस तो मेरे भी बेटे का नाम अगम जोत है। इसमें इसको भी बहुत ज़्यादा खांसी और जुकाम हो रहा है। तो पहले भी मैंने ये जो मैंने नुस्खा बना के आपको दिखाऊंगी वो यूज़ किया था तो वो ठीक हो गया था। उसके बाद फिर से इसको जुकाम आने शुरू हो गया है। फिर दोबारा मैं ये बना रही हूँ तो मैं आपको बताती हूँ ये कैसे तैयार करना है। बहुत आसान तरीके से आप घर पर बना सकते हो गाइस और इतना टाइम भी नहीं लगेगा। तो मैं आपको बना के दिखाती हूँ कि ये कैसे बनाना है। सबसे पहले मैं ले रही हूँ सरसों का तेल। जितना आपको अपने तेल की बनाना है, जितना आपने नुस्खा बनाना है ये वाला, आपने उतना ही तेल लेना है। इसकी ज़्यादा फिर पड़ा रहता है, फिर फ़ायदा क्या। आपने जब भी आपको ज़रूरत होगी दोबारा नई सिरे फिर दोबारा बना लेना। इसलिए मैं ये आधी कड़छी ही ले रही हूँ ये तेल की, सरसों के तेल की। उसमें मैं डाल रही हूँ मैं अभी ये 4-5 कलियाँ हैं लहसुन की। तो इसको मैंने बीच में से थोड़े थोड़े कट कर दिया और इसको भी मैं साथ में डाल दूँगी। तो आपने जो गैस का फ्लेम है वो आपने कम ही रखना है, तेज़ नहीं करना है। गैस तेज़ नहीं रखनी है, मीडियम में ही रखना है। तो साथ में डाल रही हूँ मैं आधा चम्मच डाल रही हूँ अजवाइन। इन तीनों इंग्रेडिएंट्स बहुत ही ज़्यादा फ़ायदेमंद है सर्दियों में बच्चों के लिए, बहुत ही ज़्यादा ये ज़रूरी है, जो बहुत ही अच्छा रिजल्ट भी देती है, जो सर्दी जुकाम एकदम ख़त्म कर देगी। बट आपने ये नुस्खा रात को ही यूज़ करना है जब बच्चे ने सोना है। तो उससे पहले, सोने से पहले उसके पैरों में, उसकी छाती में, उसके पीठ पे सारी जगह लगाना है। तो मैं आपको पहले बना के दिखाती हूँ कि इसे कैसे तैयार करना है। फिर अच्छी तरह से हमने इसे लो फ्लेम में बना लेना जब तक ये लहसुन की कलियाँ ब्राउन नहीं हो जाएगी, तब तक आपने इसको बनाते रहना है। तो जब ये ब्राउन हो जाएगी उसके बाद आपने इसे गैस बंद करके इसे ठंडा करने के लिए छोड़ देना है। बट आपने जब भी ये तेल यूज़ करना हल्का हल्का कोसा होना चाहिए, तब आपने ये तेल अपने बच्चों को लगाना है, अपने पैरों पे लगाना है, तलियों पे लगाना है। तो देखना गाइस बहुत अच्छा इसका रिज़ल्ट मिलेगा। मैंने भी अपने बेटे पे पहले भी यूज़ किया था तो मुझे उसका बहुत ही ज़्यादा रिज़ल्ट मिला। उसकी ठीक हो गया था जुकाम उसका। तो मैं इतनी दवाई भी ली बाज़ार से, इतनी बहुत ज़्यादा मैं डॉक्टर के पास गई हूँ पर कोई फ़र्क नहीं पड़ा। इसलिए मैंने अभी सोचा कि मैं घरेलू नुस्खे ही अपनाऊँगी, जिससे मेरे बेटे का ठीक भी हो गया था और पैसे भी ज़्यादा नहीं लगे। तो आप भी ये यूज़ कीजिए, आपको भी बहुत अच्छा रिज़ल्ट मिलेगा। आपके बच्चे बहुत ज़्यादा जल्दी ठीक हो जाएंगे, सर्दी जुकाम से भी छुटकारा मिल जाएगा। तो देखो गाइस अभी अच्छी तरह से तेल बन गया है। तो मैं अभी ये छान लिया इसको मैंने और उसके बाद इसको ठंडा होने के लिए छोड़ दिया। जब ये थोड़ा थोड़ा कोसा रह जाएगा तो फिर मैंने अपने बेटे के पैरों पे लगाया। वो भी मैं आपको दिखाती हूँ कि ये कैसे लगाया है। तो आपने ऐसे ही लगाना है, बट रात को लगाना है, सुबह नहीं लगाना। जब बेटे ने सोना है, आपके बच्चों ने सोना है, तभी आपने इसे यूज़ करना है। तो मैं अभी आपको लगा के दिखाती हूँ कि इसे कैसे लगाना है। तो उसको थोड़ा थोड़ा कोसा रहेगा तो फिर इसको थोड़ा हाथों में लेके पहले तली पे लगाना है, अच्छी तरह से लगा के थोड़ी सी 5 मिनट मालिश करनी है। तो इसको गुदगुदी हो रही थी अगम को तो फिर मैं लगाती रही तो फिर उसके बाद ठीक हो गया था। फिर 5 मिनट अपने पैरों पे लगा के दोनों पैरों पे अच्छी तरह से लगा लेना है। फिर उसके बाद फिर आपने छाती पर लगाना है तेल और उसके बाद पीठ पे अच्छी तरह से मालिश कर देनी है आपके। तो उसके बाद फिर आपने कपड़े से अच्छे से ढक देना है तो ताकि हवा ना लगे। तो देखना गाइस बहुत अच्छा रिज़ल्ट मिलेगा। बच्चों का जुकाम खांसी जो भी होगा ठीक हो जाएगा। सर्दियों में सबसे बेस्ट ये रेमेडी है जो मैं आपको बता रही हूँ। बहुत अच्छा है इसका, बच्चे जल्दी ठीक हो जाते हैं। तो आप इसे यूज़ करके ज़रूर देखना। आपके लिए हेल्पफुल वीडियो लेते आई हूँ। मुझे ये इसलिए मैं लेके आई हूँ क्योंकि मैंने अपने बेटे भी यूज़, देखो इसे मैं लगा रही हूँ, इसकी छाती पे तेल लगा रही हूँ, इससे गुदगुदी हो रही थी और मज़े भी बहुत ले रहा था क्योंकि मालिश करते समय गाइस मज़ा भी तो बहुत आता है और आराम भी बहुत मिलता है। तो आप अपने बच्चों का पीठ पर, छाती पर ऐसे ही आप तेल लगाएं, रात को लगाएं तो सबसे बेस्ट है। और ये जब भी ख़त्म हो जाए दोबारा नए सिरे फिर बना दें और आप घर पर ही घरेलू नुस्खे अपनाएं, अच्छा रिज़ल्ट मिलेगा। बाहर के जो इतने महंगी महंगी दवाइयों से भी फ़र्क नहीं पड़ता है। तो आप ये घरेलू नुस्खे अपनाएं, बहुत अच्छा रिज़ल्ट भी मिलेगा और आपके बच्चे भी ठीक हो जाएंगे क्योंकि मैंने ये खुद नुस्खा अपनाया है और मुझे इसका रिज़ल्ट भी बहुत ही ज़्यादा अच्छा मिला है। तो इसलिए मैं ये बना के आपको दिखा रही हूँ, आपसे शेयर कर रही हूँ। आप भी बनाइए और अपने बच्चों के जुकाम और खांसी को ठीक करें। तो आपसे यही मिलती रहूँगी, ऐसी ऐसी हेल्पफुल वीडियो लेके आती रहूँगी। वीडियो पसंद आई तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करना, सब्सक्राइब करना और शेयर ज़रूर करना अपने फ्रेंड मेम्बर के साथ और हमें कमेंट करके बताना कि आपको मेरी वीडियो कैसी लगी। मिलती हूँ आपसे नेक्स्ट वीडियो पे गाइस, तब तक के लिए बाय, टेक केयर, लव यू, बाय बाय।